चलो हिंदी करेंगे देखिए आज जो है एक गए तीन महीने से अरे ठीक है कल तीन जो तीन महीने हुए हैं जो आंदोलन मराठा समाज के कुछ लीडरान जो है उन्होंने शुरू किया है पहले तो सिर्फ कहा था कि भाई निजाम शाही में जो हमारे कुछ नाम जो है कुर्वी करके है तो उसकी खोज की जाए और हमको आरक्षण दिया जाए सरकार ने उसको मान्यता दी तो ये कदम और आगे था। इस पूरे जो मराठा वाला गए जितने भी मराठा है उनको खुद भी सर्टिफिकेट दिया जाए और में लिया जाए फिर कहा गया कि पूरे महाराष्ट्र में जो है जितने मराठा लोग हैं उनको खुद भी सर्टिफिकेट दिया जाए फिर कहा गया फिर हमको जो आरक्षण चाहिए वो ओबीसी में ही चाहिए हालांकि ये आरक्षण महाराष्ट्र में चार पिछले जो आयोग हुए उन्होंने उसको नकारा है इतना ही नहीं सुप्रीम कोर्ट ने भी ये मांग को जो है मंजूरी नहीं दी इसके बावजूद जो है कई लोग कई जो है फॉर्मर जस्टिस है कहीं उनकी कमेटी की गई कहीं जो आयोग था, उनके जो ओबीसी के सदस्य जो है वो उन्होंने इस्तीफा देने के लिए उनको मजबूर किया गया फिर वहाँ ऐसे लोग लाए गए और यही प्रोग्राम दिया गया कि मराठा समाज को जो है आरक्षण देना है और अलग अलग अलग, अलग, अलग रास्ते जो है अपनाए गए एक तरफ से जो है कोई सर्टिफिकेट चौपन लाख लोग अब कहते हैं चौपन कोई कहता है सत्तावन लाख लोग की जो है खोज तो हुई है और उनके जो भी जो फैमिली में या लंबे तक उनको भी जो है वो भी सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा और वो सारे जो है ओबीसी में आ जाएंगे मतलब करोड़ों की संख्या अब इतने लोग आते हैं तो जो ओरिजिनल जो ओबीसी है जो जो है इन सबका जो, सब जो आरक्षण जो है खत्म हो जाएगा तो सिर्फ पॉलिटिकल आरक्षण खत्म होता है ये नहीं है जो नौकरियां है शिक्षा है एजुकेशन है ये सब आरक्षण जो है ओबीसी का खत्म हो रहा है और इसके लिए जो अलग अलग स्तर पर जो है लोग नियुक्त किए गए और जो भी मांगे आगे उन्होंने रखी उसको मान्यता देने का काम हुआ है अब अगर ऐसे लाखों लोग जुटाकर कर और शक्ति प्रदर्शन करते हैं तो अगर कुछ भी मांगे अगर मंजूर होती है तो आज ये हमला ओ बी सी के ऊपर हो सकता है सर शेड्यूल सास्ट के ऊपर शेड्यूल ट्राइव के ऊपर भी हो सकता है और, और कुछ भी हो सकता है अगर सरकार जुटी है तो लाखों लोगों के सामने तो बिल्कुल भी हो सकता है और ये भूल रहे हैं हम लोग कि इसी राज्य में है चौपन प्रतिशत ओबीसी है दलित है अधिवासी है दूसरे लोग इन इन के ऊपर जो है अन्याय हो रहा है इसके खिलाफ आज महाराष्ट्र से अलग अलग जाति के जो लीडर है एमएलए है पोलिटिकल दूसरे कुछ सरकारी अधिकारी हैं अलग अलग संगठन हैं उनके लोग करीबन सत्तर अस्सी लोग यहाँ जमा हुए एक शॉर्ट नोटिस देने के ऊपर और उन्होंने जो है इसका विरोध किया है और आगे जो है ये भी कहा है हम लोगों ने कि एक तारीख को सारे एम एल एमपी और तहसीलदार इनके ऊपर जो है मोर्चे लेकर जाएंगे मोर्चा लगाएंगे और उनको तो कहेंगे कि हमारा ओबीसी का आरक्षण बचाव दूसरा जो हमने कहा है कि एक फेब्रुआरी को जो है हम लोग एक फेब्रुआरी को ये प्रोग्राम करेंगे मोर्चा लगाने का तीन फेब्रुआरी को जो है नगर में जो है बड़ी रैली होगी और तीसरा क्या महाराष्ट्र और सोलह फेब्रुआरी तक जो कल का जो है ड्राफ्ट आया है जो फैमिली के जो रिलेशन में जितने हैं उन सबको जो है एक बस शपथ पत्र दिया गया उन्होंने दिया तो उनको ओबीसी का सर्टिफिकेट मिल जाएगा बस एक शपथ पत्र दे दो कि हम है इसके जो है हम रिलेटिव लगते हैं तो ये सब जो है इसके ऊपर जो है हम हरकत ले रहे हैं ऑब्जेक्शन रहा है लाखों लोग जो है हमारे जो है करेंगे और फिर एक ओबीसी की यात्रा भी निकलेगी महाराष्ट्र के लिए जिसकी शुरुआत जो है मराठवाड़ा से होगी उसके बारे में जो डिटेल्स जो है वो उसके ऊपर विचार विम्प हो रहा है पत्रकार सूत्रांची नियुक्ती असेल किंवा ज्या पद्धतीनं प्रमाणपत्र देण्यासंदर्भात जी अधिसूचना काढणं असेल हे सगळं मुख्यमंत्र्यांच्या आदेशानं झालंय हे तर सर्वांना मान्य आहे पण असं असताना कुठं तुम्हाला विश्वासात घेतलं गेलं नाही का अशा काही परिस्थिती होती मला विश्वासात घेतलं ते एका पहिल्यांदा की ज्या वेळेला ते म्हणाले की निजामशाहीमध्ये काही लोकांच्या नोंदी आहेत तर ते आपल्याला नोंदी त्यांना ते शोधून त्यांना आपल्याला पूर्वी सर्टिफिकेट द्यायचं आहे म्हटलं काही हरकत नाही कोणवी म्हटल्यानंतर ते ओबीसी होतात आणि त्यांची जर नोंद असेल तर त्यांना अवश्य द्यायला पाहिजे माझा त्याला विरोध नाही मी त्यांना हेही सांगितलं की मराठा समाजाला वेगळं आरक्षण द्या त्याच्यासाठी जे काही प्रयत्न करायचे ते करा आमचा त्याला पूर्ण पाठिंबा ते ही चर्चा माझी झालेली आहे पण बाकी गुप्ताची जी व्याप्ती वाढत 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 जी गेली त्याच्याबद्दल माझी काही चर्चा झाली नाही ऐकतो आहे बघतो आहे चर्चा अशी नाही ही वेगळा काही निर्णय केला का जर मुख्यमंत्री एकत्र नसतील तेव्हा ओबीसींवर एवढ्या मोठ्या प्रमाणात अन्याय होणार असेल आज सर्व ओबीसीचे प्रतिनिधी एकत्र आलेले आहेत काही वेगळा निर्णय घेण्याचा काही हे हे आता वेगळेच निर्णय आहेत ना ठरवले केजे आहे हे हे वेगळेच निर्णय आहेत आणि हे सगळे जे आहेत जे आता मोर्चावर लागणारे सगळे वेगळे निर्णय आहेत असना